एक शांत जंगल के बीच में अचानक कैमरे की क्लिक और फिर चेन सॉ की आवाज सुनाई देती है। आप सोचते हैं कि वहाँ कोई इंसान होगा, लेकिन नहीं, ये सब एक ही पक्षी की आवाज है, लायर बर्ड। ये पक्षी नेचर का सबसे बड़ा नकलची है। जो भी आवाज सुनता है उसे हूबहू दोहरा सकता है, चाहे वो परिंदों की आवाज हो, कार का अलार्म हो या मशीनों का शोर। ये पक्षी सिर्फ गाता नहीं, बल्कि दुनिया की आवाजों को याद रखता है और उन्हें बिल्कुल वैसा ही दोहराता है।